आज मैं आपको एक वीडियो दिखाने जा रहा हूँ। आज की वीडियो का नाम है बूम्बी अनबॉक्स। आज मैं इसको अनबॉक्स करने जा रहा हूँ। ये 1-2 साल पुराना है पर तब भी बहुत अच्छा है, पर थोड़ा गंदा हो चुका है। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। ये आपकी मर्ज़ी होगी आपको कितना साइज़ करना है। ये बहुत अच्छा है, अटैचेबल है और ये बहुत ही अच्छा लगता है। ये बहुत ही अच्छा है। और जब आप पहनेंगे, एक मिनट, थोड़ा ऐसे होगा, बूम्बी ऐसा आपको लगेगा। ये आपको छोटा होगा, आप इसे स्ट्रेच करके छोटा कर सकते हैं। मेरे तो थोड़ा बड़ा पर मुझे अच्छा लग रहा है ये। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। और बूम्बी भी बोलता है ओके। हम अगली वीडियो में मिलते हैं और देखना, जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करिए, ठीक है। बाय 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 बाय।